अभी हमारी ट्रेन पहुंची है रोडी, तो अभी हम निकल रहे हैं। तो ये ट्रेन दोस्तों अब आ रही है, हम निकल रहे हैं रोडी बाईपास। तो ये सिग्नल डाउन हो गया, तो अभी हम निकल रहे हैं। रेलवे फाटक दोस्तों ये क्रॉस कर रहे हैं। तो अभी हम PTCL कॉलोनी बेड़ी चौक पहुंच रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ खान, आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग चैनल। दोस्तों आज हम मीरापुर जा रहे हैं, तो देखते हैं अब कौन सी ट्रेन आती है। तो वीडियो को एंड तक देखिए और लाइक कमेंट सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप लोगों तक आती रहे। अब जो अगला स्टॉप है खैरपुर कंबर रानीपुर से ठारजा, उसके बाद मीरापुर है। तो मीरापुर पहुंचने में हमें 2 घंटे लग जाएंगे, तो वीडियो को देखते रहें और एंड तक देखिए। दोस्तों अभी हम निकल पड़े हैं मीरापुर के लिए, तो वीडियो को देखते रहें। वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप लोगों तक आती रहे। तो अभी हम रोडी स्टेशन से निकल आए हैं। तो अभी हम ये रोडी क्रॉस कर रहे हैं, रोडी शहर। तो ये बोर्ड हमें लाइन क्लियर का बता रहा है। तो अगर हम 60 की स्पीड से बेगमाजी तक जाएंगे तो आगे सिग्नल भी डाउन है। तो ये आप देख सकते हैं 60 की स्पीड का बोर्ड लगा हुआ है।